अगर आप भी उत्तराखंड के दूरस्थ पहाड़ों पर रहते हैं तो सावधान हो जाइए। यह वायरस धीरे धीरे उत्तराखंड के हर एक कोने तक पहुंच चुका है। रिसेंटली मैं जागेश्वर धाम अल्मोड़ा गया था, जहां मुझे मरीज़ देखने को मिले जो पत्थर के ऊपर पत्थर रख करके एक अलग बीमारी बनाते हैं। ये बीमारी पहले गोवा तक सीमित थी और बाहर विदेशों तक में थी। धीरे धीरे भारत में आकर के इसने उत्तराखंड के कोने कोने में अपने पाँव पसार लिए हैं। जिन जिन लोगों को पता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो बीमारी है, ये जो मरीज़ हैं जो पत्थर के ऊपर पत्थर रखते हैं, इससे आखिर होता क्या है। जागेश्वर धाम अल्मोड़ा तक ये पहुँच चुके हैं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हर हर